નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાદીપમાં આપ સૌનું હાર્દિક સ્વાગત છે મિત્રો આજના વિડીયોની અંદર આપણે ધોરણ સાત વિષય છે હિન્દી તેમાં પહેલાં સેમેસ્ટરનો પાઠ પહેલો આ પાઠનું નામ છે ચિત્ર કે સંગ સંગ આ પાઠના અધ્યયન પોથીના પ્રશ્નો અને તેમના જવાબોનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આજે આપણે આ વિડીયોની અંદર મેળવીશું વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો

અહીં જે માણસો આપેલા છે જે વ્યક્તિઓ છે તે શું શું ક્રિયાઓ કરે છે જે આપણા ચિત્રના આધારે નીચેના પ્રશ્નોના જવાબ આપવાના છે તો ચાલો જોઈએ પેલો પ્રશ્ન મેં કોણસી ક્રિયાએ હો રહી હે ચિત્રમાં મેં હવા ભરને કી ગુબ્બારે ઉડાને કી સોને કી બેઠને કી બેચને કી ચલાને કી ક્રિયાએ હો રહી બીજો પ્રશ્ન હિન્દી મેં લીખીએ ફૂગો ગુબ્બારા साग भाजी वाले कुंजड़ी साइकिल साइकल, साइकिल पपड़ तोता थंबलो खंभा कुत्रो कुत्ता तीसरा प्रश्न गुब्बारे हवा में क्यों उड़ रहे हैं जवाब गुब्बारे हवा में उड़ रहे हैं क्योंकि उनमें गैस भरी हुई है चौथा तो प्रश्न चित्र में कुत्ता मुंह लटका कर क्यों लेट गया है जवाब चित्र में कुत्ता मुंह लटकाकर बैठ गया है क्योंकि वह आराम कर रहा है पांचवा प्रश्न कुंजड़ीन सब्जी बेचने वाले कहाँ कहाँ जा सकती है जवाब कुंजड़ीन अपनी सब्जियां बेचने के लिए घर घर और गली गली जा सकती है प्रश्न एक नौ बावी भाग चित्र का अवलोकन करके प्रश्नों के उत्तर दीजिए अहीं जे चित्र आपेलू है तेमना आधार अपने नीचे आपेला प्रश्नों जवाब आप तो चलो जो पेलो प्रश्न किराए किराया लगने वाला साधक नो के नाम के आगे बॉक्स में सही का निशान कीजिए रेलगाड़ी प्रश्न टायर क्यों फटा टायर पुराना था इसलिए हवा अधिक भर जाने से फट गया तीजो प्रश्न टायर फटने का प्रभाव किन किन पर नहीं पड़ा टायर फटने से रिक्शा और कारों पर प्रभाव नहीं पड़ा चौथा प्रश्न सब्जियों के अलावा बिकने वाले चीजों के नाम लिखिए सब्जियों के अलावा बिकने वाले चीजों के नाम फल गुब्बारे खिलौने पांचवा प्रश्न ईंधन के बिना चलने वाले यातायात के साधनों के नाम लिखिए ईंधन के बिना चलने वाले यातायात के साधनों के नाम साइकिल हाथ गाड़ी बैलगाड़ी घोड़ा गाड़ी प्रश्न नंबर बेनो अविभाग प्रश्न क्रमांक एक दिए गए चित्र का आठ दस वाक्यों में वर्णन कीजिए तो चलो जो साइकिल की दुकान वाला साइकिल के टायर में पंप से हवा भर रहा है एक गुब्बारे वाला गुब्बारे बेचने जा रहा है गुब्बारे हवा में उड़ रहे हैं एक कुंजड़िन टोकरी में सब्जियां लेकर उन्हें बेचने जा रही है एक कुत्ता रास्ते में लेटा हुआ है दुकान के डे पर तोता बैठा है सड़क पर एक व्यक्ति बाइक पर बैठकर जा रहा है बाइक के पीछे एक रिक्शा जा रही है रिक्शे में एक यात्री बैठा है रिक्शे के पीछे दो कारें हैं। सड़क पर एक मोची अपने सामान के साथ बैठा है और शायद सवारी की राह देख रहा था त्यारश्न बेनो ब विभाग प्रश्न क्रमांक एक ब में दिए गए चित्र का आठ दस वाक्यों में वर्णन कीजिए तो चलो जो टायर फटने पर टायर में हवा भरने वाला आदमी गिर पड़ा कुंजरीन के सिर पर से टोकरी गिर गई और सब्जिया जमीन पर बिखर गई डंडे पर बैठा तोता उड़ने लगा बंधे हुए गुब्बारे छूटकर यहाँ वहां उड़ने लगी मोची का सामान इधर उधर बिखर गया लेता हुआ कुत्ता उठकर भागने लगा कुंजड़िन की सब्जियां नीचे गिर गई है रिक्शा मोटरसाइकल से टकरा गई है कुत्ता उठकर भाग गया है। त्यार प्रश्न नंबर त्र चित्र का अवलोकन करके आठ दस वाक्यों में वर्णन कीजिए। तो चलो जो आ चित्र आधारक्य बनाया है यह चित्र में कई सारे लोग दिखाई दे रहे हैं। चित्र में एक बच्चे को खेलते हुए चोट लग गई है जिसको को मलम पट्टी करते हुए दिखाई दे रहे हैं। चित्र में एक बच्ची अपनी स्कूटी के साथ खड़ी है बच्चे को चोट लगने पर एम्बुलेंस आई हुई है एम्बुलेंस के पास एक आदमी खड़ा है दूर से एक महिला खिड़की के खिड़की से झांक रही है एक लड़का और एक लड़की

बीजो प्रश्न परिवार वाले स्नेह की वर्षा से अबोध मन को गुदगुदाते हैं वाक्य में रेखांकित शब्द का अर्थ नहीं होता है ना समझ समझो प्रश्न दृणा शब्द का विलोम शब्द ढूंढिए तो तेनो विरोधी शब्द स्नेह चौथो प्रश्न विद्यार्थी जीवन में क्या नहीं करना चाहिए मारपीट का बदला लेना पांचवा प्रश्न मित्र शब्द का पर्यायवाची शब्द नहीं है अनुराग प्रश्न चार नो विभाग परिच्छेद के आधारित पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए तेनो पहला प्रश्न विद्यार्थी जीवन में हमें क्या करना चाहिए <coughs> विद्यार्थी जीवन में हमें हंसते रहना चाहिए और खेल खेल में पढ़ाई का अभ्यास करना चाहिए बीजो प्रश्न परिच्छेद में प्रयुक्त योजक चिन्ह युक्त शब्द ढूंढकर लिखिए तो चलो जो अस्ने हसाने छेड़छाड़ लड़ने झगड़ने खेल खेल में नोकझोंक खाने पीने त्रीजों प्रश्न परिच्छेद में प्रयुक्त विशेषण शब्द ढूंढ कर लिखिए प्यार स्नेह अबोध नये मस्ताना सारी समस्त सारा मीठी चौथो तो प्रश्न परिच्छेद को उचित शीर्षक दीजिए विद्यार्थी जीवन प्रश्न नंबर पांच नो अविभाग सही शब्द के सामने बॉक्स में सही और गलत शब्द के सामने बॉक्स में गलत के निशान कीजिए साइकिल सही रिक्शा सही सड़क सही कुत्ता गुब्बारा सही खंभा सही तोता सही झोपड़ा सही कुत्ता गलत पेड़ गलत कुंजड़िन गलत મોચી ગલત લાકડી ગલત પ્રશ્ન પાંચ નો વિભાગ વિધાન શુદ્ધ રૂપ મે મેક્યો આપેલા છે તેને આપણે શુદ્ધ રૂપમાં લખવાના છે તો ચાલો જોઈએ આપ સે આ રહે હે આપ મેરી ઓર આ જઈએ લડકે ખેલ રહે હૈ કુંજનીન સબ્જીયા બેચતી હૈ